वीडियो अच्छी लगे तो लाइक और सब्सक्राइब जरूर करें दोस्तों। थैंक यू। मारा नहीं करो। Whoa! पचास बार बोल रहे हैं पढ़ने निकले वाले छात्रों को राजनीति से दूर रहना चाहिए हैं? अबे पढ़ाई लिखाई में ध्यान लगाओ, IAS बनो और देश को Inky Pinky Punky, Daddy bought a donkey, donkey died, Daddy